ऐसे करना। अभी तो नहीं यहाँ पे पेन? नहीं अभी नहीं है, खिंचावट भी नहीं है, पेन भी है। जब सेटिंग की थी काफी आवाज आई थी ना? बहुत आवाज आई है। इसके लिए दवाई भी खाते थे आप? दवाई भी खाई है, हाथ मेरा सुन हो गया था कि 20-22 दिन पहले फिर गांधरे से दवाई ली थी। हम्म। देखो इसकी खींच पड़ती कोई? देखो ये टेक्नो इशू होते हैं, इसके लिए दवाई कोई बनी नहीं अभी। जी जी जब बिल्कुल। तक आपकी अलाइनमेंट नहीं नहीं ठीक आपकी होगी तब बात तक मेरे आराम नहीं दिमाग आएगा। में आई है कि हमारा हटा हुआ तो नट बोल्ट, दवाई क्या करेगी हम्म। इसमें। आपका तजुर्बा जायज है बिल्कुल। देखो कितने मसल टाइट है आपके। जी जी। तजुर्बा आपका बहुत अच्छा है डॉक्टर साहब, तरीका भी और तजुर्बा भी। देखो यहाँ भी पेन है कोई? खिंचावट ही पड़ती है, पैन तो कम हम्म। ही होती है। और खिंचावट पड़ के ये हाथ काम करना कम कर देता है फिर। हाथ तभी चलेंगे जब आपकी ये सर्वाइकल ठीक होगी ना। हाँ बिल्कुल। ब्लड कहीं और से थोड़ी आता है, यहीं जी से आता है। बिल्कुल। अच्छा दिमाग से ही चलता है ब्लड। हाँ दिमाग तो अलग चीज है। ये जो आपके 7 मनके होते हैं ना, जो जी गर्दन के, जी जी। इनमें से नसें निकलती हैं हाथ के लिए। अच्छा वही आपकी ब्लॉक हुई तब तो हाथ चलता है आपका। ठीक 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 ठीक। इस तरह करने से जितनी आवाजें आई थी ना उतना फाल्ट था। जी जी। ये आवाजें तो बहुत आई हम्म। होगी। अब देखो यहाँ भी पेन है को नहीं? ये ठीक नहीं है ना? इधर नहीं, इधर ये दूसरी इधर वाली साइड ही है। ये ठीक है, सही से अब देखो थोड़ा हल्का हुआ पहले से। हाँ चेक बहुत करो। बहुत हल्का है। वो हल्का ना? जी। और क्या प्रॉब्लम है? बस ये और यहाँ से कर हाँ चल रहा कमर है से। नीचे। ऊपर से बेड पकड़ो। एक मिनट। और सर मम्मा को फोन करके थोड़ी भेजड़ी बना लेगी बेटा। पकड़ो जोर से पकड़ो। जी जी। अभी आपकी सेटिंग करेंगे, ठीक है? एक मिनट। आई बात? हाँ जी हाँ जी। मनमोहन। हम्म। ऐसे कर पकड़ो। ये हाथ दो मुझे। ओके। हम्म। ट्रांसफर हो जाओ। कमर की वजह से टांगों को प्रॉब्लम आएगी, सर की वजह से बाजू में आएगी, ठीक है? जितना ध्यान रखोगे उतना बॉडी अच्छा काम करती है। ओके। लोअर स्पाइन एडजस्टमेंट। सीधे जाओ। कोई खींच पड़े से? कोई खींच पड़ती है? दवाई खाने से सिर्फ पेट में भरता है, ठीक है? बाकी आराम नहीं आता कुछ भी, ठीक है? काफी खींचे। ओके।
ये कितने टाइम से प्रॉब्लम है आपको? मुझे तो ये 10 साल से है, 10 साल से प्रॉब्लम है? कभी हट जाती है, ओह कभी माय रुक गॉड। जाती है। काम ऐसा है ना सिलाई का। सिलाई वालों को भी गर्दन झुका के काम करना पड़ता है ना। चलो ये है कि बीच में सेटिंग करवा लिया करो, ठीक है? जी जी जी। ऐसे कोई प्रेशर। कोई बात। ओके, अब उल्टा लेटो। अच्छा एक मिनट को, पहले मैं थोड़ी सी एक्सरसाइज करता हूँ। हम्म कुछ एक्सरसाइज होती है जो हम खुद नहीं कर सकते, ठीक है? देखो कोई टांगों खींच पड़ती कोई। इधर इधर की ज्यादा। जिंदगी बड़ी मुश्किल से मिलती है बिल्कुल इंसान को, और तंदुरुस्ती से बड़ी कोई और दौलत नहीं है। दर्द में गुजारने से अच्छा है इलाज करवा लो, ठीक है? बिल्कुल बिल्कुल। जितना डॉक्टर के पास जाओगे उतना आप दर्द में जाते जाओगे। सही कह रहे हो। यहाँ और कोई दवाई नहीं काम करेगी, ठीक है? हाँ वो मसला दूसरा है ना, वो हम्म फटे हुए पुर्जे हैं, वो उन्होंने दवाई दे ही जानी है। हाँ, तो कभी कभी हमें अपनी सर्विस करानी चाहिए, ठीक है? बहुत जरूरी है। जब दर्द आता है तो काफ़ी टाइम लग जाता है, उसको बिल्कुल। देर हो जाती है, इसलिए टाइम से अपनी सर्विस करानी चाहिए हर नहीं यार, इंसान को। जैसे जरूरी है, जैसे हर चीज जो मशीन की सर्विस मांगते हम्म हैं, ऐसे शरीर भी। लो अब उल्टे लेटो, उल्टा हो जाओ। खींच पड़ता है। नो पेन नो गेन। हाथ पीछे करो, लंबी सांस लो, छोड़, सांस रोक के, रोक के, रोक के। फिर लंबी सांस, छोड़ो, रोक के। आई बात। फिर से लंबी सांस, छोड़ो, होल्ड, प्लीज होल्ड। फिर लंबी सांस, छोड़ो, अब होल्ड करना।
काफी जान से आवाज है ना। एक मिनट। ओके, वन मोर। देखो यहाँ पे है ना कोई, हाँ इधर पेन है। ये ना पेन, ये देखो ये सारा पेंसिल है ना। इधर पेन है। सीधी तरफ नहीं, इधर खंबे तरफ पेन, इधर सही है। तो आपने डॉक्टर इलाज भी करवाया था? नहीं, मुझे 17-18 साल पहले पैरालाइज अटैक आ गया था, तो ठीक हो गया था। तो इधर नहीं, इधर का पासा सही, इधर दर्द है। वो भी आपको इफेक्ट है। तो ये देखो जो थोड़ा बॉडी का ध्यान से चलाओ, ठीक है। ये देखो पेन है यहाँ, हाँ, ये बहुत बहुत पेन है। अब जो मन का आपका उठा हुआ है, ठीक है। ओए माँ, ओए माँ रे, ओए माँ, ओए माँ रे, ओए माँ रे, ओए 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 ओए। ओके ओके, यहाँ भी पेन है कोई? हाँ जी, हाँ जी। ठोक पीट करो। ओए माँ रे, ओए ओए। अच्छा इस तरफ इधर सही है। हल्का फुल्का? ना, इधर सही है। चलो अभी आपको थोड़ी सी मसाज देते हैं, ठीक है। सही है। वीडियो को ज़्यादा लंबा नहीं करेंगे। ओके ओके जी। अच्छा,